अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू जी टेक। आज हम आपके लिए लाए हैं हायर की 9.5 kg फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। 9.5 kg की ये वॉशिंग मशीन आपकी 6 to 8 पर्सन फैमिली के लिए मोर देन एनफ है। और इस वॉशिंग मशीन में आप 5 से 7 पाकिस्तानी सूट इजीली वॉश कर सकते हैं और ड्राई कर सकते हैं। इस मशीन पे आपको हायर प्रोवाइड करता है 10 साल मोटर की वारंटी और 3 इयर्स कंट्रोल पैनल की वारंटी। बहुत ही खूबसूरत डार्क ग्रे कलर की बॉडी और ब्लैक कलर में इसका कंट्रोल पैनल आता है। और इस कंट्रोल पैनल पे आपको 3 साल वारंटी प्रोवाइड की जाती है। फजी लॉजिक, ऑटो रिस्टार्ट और पिलो ड्रम हायर के कॉमन फीचर्स। फजी लॉजिक जो है इस वॉशिंग मशीन को कपड़ों के हिसाब से पानी लेने में मदद करती है। ऑटो रिस्टार्ट फंक्शन, लेट्स सपोज आप कपड़े धो रहे हैं और बिजली चली जाती है, और जब बिजली वापस आती है तो ऐसा नहीं कि वो ये वॉशिंग मशीन दोबारा से कपड़े स्टार्ट से धोना स्टार्ट कर दे, बल्कि ये जहाँ तक वो साइकिल कंप्लीट हो चुका होता है वहाँ से आगे आपकी वॉशिंग जो है उसको स्टार्ट कर देती है। और हायर का पिलो ड्रम जो कि आपके कपड़ों की केयर के साथ धुलाई करता है ताकि उन्हें वो खराब ना हो सके। इस मशीन में आप वाटर लेवल सेलेक्ट कर सकते हैं, वॉश टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं, रिंस टाइम, स्पिन टाइम, डिले कंप्लीट आपके अपने कंट्रोल में होती है। इसके अलावा इसमें हैवी का, स्पोर्ट्स, इको, सिल्क, सोप, ये सारे फंक्शंस जो है प्रोवाइड किए गए हैं। खास बात इसमें स्पेशल फीचर जो है वो एयर ड्राई का है, ताकि जब आपकी वॉशिंग मशीन कपड़े ड्राई कर रही हो तो वो सिर्फ ड्रम की स्पिनिंग स्पीड पे डिपेंड नहीं करती, बल्कि फ्रेश एयर भी उसमें इंक्लूड करती है, ताकि आपके कपड़े ज़्यादा जल्दी और ज़्यादा बेहतर तरीके से सूख सकें और उनमें डिटर्जेंट की जो स्मेल होती है वो भी बाकी ना रहे। इसके अलावा नॉर्मल, शर्ट्स, स्पिन, डेलिकेट, क्विक, अगर आपको बहुत ही जल्द कपड़े धुले हुए चाहिए और बहुत ज़्यादा गंदे नहीं है तो आप क्विक प्रोग्राम की मदद से 15 मिनट्स के अंदर अपने कपड़ों की कंप्लीट वॉशिंग साइकिल कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका टब साइड से गंदा हो चुका है तो आप जस्ट इन 2 बटन्स की मदद से प्रोग्राम और DIY इन दोनों को आप साथ प्रेस करेंगे तो आपकी टब की क्लीनिंग स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि आप वॉशिंग के दौरान कोई भी अनइंटेंशनल टच ना हो ये कंट्रोल पैनल, तो आप उसमें प्रोसेस और DIY का बटन यूज करते हैं जो कि चाइल्ड लॉक का फंक्शन एक्टिवेट कर देता है। टेम्पर्ड ग्लास टॉप लिड है इसकी, बहुत ही सेफ और रिलायबल। इसके अलावा हायर का पिलो ड्रम जो कि आपके कपड़ों को बहुत ही सॉफ्ट तरीके से धुलाई करने में मदद देते हैं। इसके अलावा ये 720 स्मॉल होल्स जो कि वॉशिंग के दौरान वाटर जेट्स थ्रो करते हैं आपके कपड़ों पे, ताकि सख्त से सख्त दाग भी इजीली निकल सके। पावर डिटर्जेंट के लिए बॉक्स दिया गया है, आप इसमें डिटर्जेंट यहाँ पे डाल सकते हैं ताकि मशीन कपड़ों की जो स्टेन्स लेवल है उनके हिसाब से खुद मशीन इसमें से डिटर्जेंट ले ले, अदरवाइज आप अपनी मर्जी से डायरेक्ट इस ड्रम में भी डाल सकते हैं। इस मशीन के साथ आपको वाटर पाइप मिल जाता है, वारंटी कार्ड मिल जाता है। तो इस वक्त इस मशीन की मार्केट प्राइस जो है वो अराउंड 95,000 है, लेकिन हमारे स्टोर पे आपको ये 87,000 में मिल जाएगी। हमसे कांटेक्ट करने के लिए आपको कमेंट सेक्शन में हमारे फ़ोन नंबर्स और लोकेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो जितनी जल्दी हो सके ये वॉशिंग मशीन बाय कीजिए और आज ही इससे फ़ायदा उठाइए। बहुत शुक्रिया।